तो आज हम जानेंगे हमें हिचकी क्यों आती है। हिचकी यानी कि हिकअप्स। लोग कहते हैं जब कोई याद करता है तब हमें हिचकी आती है। नहीं, साइंस कहता है हमारी जो डायफ्राम मसल होती है जो कि हमारे पेट के हिस्से को छाती के हिस्से से अलग करती है, इस पे अनैच्छिक सिकुड़न या फिर इनवॉलंटरी मूवमेंट कारण जो है वोकल कॉर्ड जो होती है, जो कि वॉइस बॉक्स जिसको हम लोग कहते हैं, उस पे असर करता है। तो डायफ्राम में कॉन्ट्रैक्शन कारण हमारी वोकल कॉर्ड जो है बहुत कम समय के लिए जो है बंद हो जाती है, जिसके कारण हमें आती है हिकअप की साउंड। इसकी कई कारणों से जा सकती है, जैसे कि एक ही बार में बहुत ज्यादा खाना खाना, या फिर कोला पीना, या फिर बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट होना। इसकी अमूमन कुछ देर के लिए रहती है। इसको रोकने के लिए आप ठंडा पानी पी सकते हैं या फिर कुछ सेकंड के लिए अपने नाक को पकड़ के सांस को रोक सकते हैं।